दोस्तों ये पुलिस वाला इस लड़की को जबरदस्ती ले जा रहा होता है, तभी रास्ते में खड़े फौजी को ये लड़की पिन चुबा देती है। इसके बाद फौजी कहता है, मैडम तुम अंधी हो क्या? तो पुलिस वाला कहता है, मेरी बीवी की तबीयत खराब है, मैं इसे हॉस्पिटल ले जा रहा हूँ। इसके बाद जैसे ही फौजी अपने जेब में हाथ डालता है तो इसको एक पर्ची मिलती है जिसमें लिखा होता है प्लीज हेल्प। ये देखकर फौजी पुलिस वाले का पीछा करने लगता है। पुलिस वाला लड़की को गाड़ी में डाल देता है और फिर अपने बॉस से बात करने लगता है और बोलता है सर आपका काम हो गया। तभी पीछे से फौजी गाड़ी की डिक्की खोलकर उसमें छिप जाता है। आगे वीडियो में क्या हुआ ये जानने से पहले मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करूंगा, हे भोलेनाथ जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, आप उनके माता पिता की उम्र लंबी कर उन्हें खुशहाल बनाना और हाँ आप कमेंट में जय भोलेनाथ जरूर लिख देना। इसके बाद पुलिस वाला लड़की को उसके अड्डे पे ले आता है और पुलिस वाले के पीछे पीछे फौजी भी आ जाता है। लड़की पुलिस वाले से भीख मांगती है, बोलती है हमने आपका क्या बिगाड़ा है, आप हमें छोड़ दो। लेकिन पुलिस वाला इसको डांटने लगता है। तभी पीछे फौजी पुलिस वाले के एक आदमी को मार देता है और जब पुलिस वाले को पता चलता है तो पुलिस वाला फौजी को गोली मारने वाला होता है। लेकिन तभी पीछे से लड़की पुलिस वाले के सिर पे डंडे से मारकर उसे बेहोश कर देती है और दोनों लड़कियां यहाँ से आजाद हो जाती हैं।